देख रहे हो, काला और वाइट है। कौन सा पक्षी है ये मुझे भी नहीं मालूम। पहली बार देखा मैंने ये वाला पक्षी अपने यहाँ। ओ माँ, तू भी भाग ले। क्या है यार, ये कौन सा पक्षी है देख रहे हो? कोई हो तो बताना नाम इसका क्या है। शांति। उल्लू तो नहीं है, उल्लू नहीं है, उल्लू थोड़ा वैसा होता है। चलिए अब बैठिए।